देखो, यह लड़का अपने सबसे बड़े आइडल रोनाल्डो से मिलने आया था, लेकिन जैसे ही उनके पास पहुंचा, बदकिस्मती से फिसलकर गिर पड़ा। किसी तरह उठकर उसने रोनाल्डो को गले लगा लिया। अब बारी थी उस यादगार पल को कैमरे में कैद करने की, लेकिन जैसे ही उसने अपना फोन निकाला, पता चला कि गिरने से उसका फोन टूट चुका था। ये देखकर उसका चेहरा उतर गया। लड़के की मायूसी देखकर रोनाल्डो ने अपनी सिक्योरिटी को कुछ देर रुकने का इशारा किया। फिर लड़के ने आखिरी बार रोनाल्डो को गले लगाया और भावुक होकर बताया कि वह उनसे कितना प्यार करता है। तभी रोनाल्डो ने कहा, अगर इस बच्चे के लिए 2 लोगों ने लाइक और सब्सक्राइब कर दिया तो वह उसे नया फोन गिफ्ट